सर ने कहा अभी की बात करती है कि जब मैं आपके बीच में बैठ के ये फंक्शन देखा करता था आज इस तरफ खड़ा हूँ बार बार सर मुझे यहाँ बुलाते हैं स्कूल में कभी अतिथि के रूप में मुख्य अतिथि के रूप में किसी भी रूप में बुलाते रहते हैं मुझे बहुत अच्छा लगता है मुझे ये अतिथि शब्द या मुख्य अतिथि शब्द से कोई ज्यादा प्रेम नहीं है लेकिन प्रेम है स्कूल से प्रेम है सर से प्रेम है मैडम से जिनसे अनुशासन सीखा और चरित्र निर्माण की कुछ चीजें जो मैं हर बार आप लोगों के सामने कहता हूं वो मैं जरूर आपके सामने एक बार फिर से कहना चाहूंगा मुझे मैडम सैंगर की एक बात ने मेरे जीवन को बहुत बदला मैं अपने दोस्तों को जैसे स्कूल में घर पे, पे संबोधन करने का तरीका जो होता था हमारा हम लोग यार शब्द का प्रयोग कर लेते थे यार शब्द का प्रयोग कर लेते थे तो मैडम ने मुझे एक दिन बुला के समझाया कि बेटा ये चीज़ें बोलने में अच्छी नहीं लगती और मेरी शिकायत सर को लगा दी कि ये, ये इतना बड़ा हो गया है कि अब यार शब्द का प्रयोग करता है बिलीव भी उस बात का मैडम की उस बात का मुझ पर इतना असर हुआ माय वर्ड्स एंड आई अंडरस्टैंड कि जो आपकी अभिव्यक्ति है कहने का तरीका है वही आपको एक अच्छी या बुरी पर्सनैलिटी के रूप में दुनिया के सामने बनाता है दिखाता है और एक बच्चों आपके साथ में बात करूपा डिस्ट्रैक्शन डिस्ट्रैक्शन सातवीं कक्षा में मेरे पिताजी ने मुझे कहा कि अपनी लीव एप्लीकेशन दे देना कि तुम्हारे मामा की बेटी की शादी है तो मैंने देरी अपनी क्लास टीचर को उन्होंने अशोक सर को देरी को दी एप्लीकेशन अप्लीकेशन उन्होंने बुला लिया मेरे पापा को घर से कि भाई ये इसने क्या करना है शादी में जाके वो कहते जी मेरे इसके मामा की बेटी की शादी है कहते उससे क्या फर्क पड़ पड़ता है कहते इसको पढ़ने दीजिए कहते नहीं दो दिन की तो बात है कहते दो दिन की बात नहीं है ये चार दिन पहले से सोचता रहेगा उस शादी के बारे में चार दिन बाद आके बच्चों के साथ वहीं पर बातों की बात करता रहेगा तो मुझे ये आपकी शादी दस दिन में पड़ती है और इस बच्चे की लाइफ में इस शादी का कोई इम्पोर्टेंस नहीं है आप जबरदस्ती बच्चों की पढ़ाई लिखाई के टाइम में इन चीज़ों को शामिल कर दीजिए तो मुझे ये समझ में आया कि माँ बाप के अधिकार से ज़्यादा आपके शिक्षकों का अध्यापकों का अधिकार होता था आपके ऊपर और टीचर्स भी उतना ही प्रेम करते थे बच्चों से मेरे माता पिता की ये ताकत नहीं थी कि वो सर की अनुमति के बगैर मुझे उस शादी में ले जाने की सोचें फिर बहुत रिक्वेस्ट करके और करके समझा के एक ही दिन की छुट्टी दे दीजिए बट वु लाइक कि कभी आपके टीचर अब किसी चीज़ के लिए अगर आपको रोकते हैं तो रोकिए रोकने वाला कोई नहीं मिलता इस दुनिया में तो आई वुड लाइक के भी जो टीचर्स आपके साथ इतना स्नेह करते हैं प्रेम करते हैं कि आपके निजी जीवन में क्या अच्छा है क्या बुरा है निर्धारित करने का हम हाँ दीजिए उनको तो। मैं कई बार कई पेरेंट्स से सुनता हूँ तो टीचर की कितनी हिम्मत है साढ़े बच्चे और झाक भी जाए टीचर्स की क्या हिम्मत है उंगली ला दिखावे आई वुड लाइक टू से आपके बच्चे की जीवन में जो प्रगति होनी है जो तरक्की होनी है वो अनुशासन से होनी है सर की एक लाइन मुझे आसान तरीका प्रतीक्षा करवाते रहिए आप ये सोच के देखिए छोटी चीजें सर के पास आना होता है तो घड़ी और सारे का माहौल मुझे धकेलता है कि भैया पहुंच जाना और कहीं भी टाइम से पहुंच जाना So I really feel happy के मुझे सर से पढ़ने का सीखने का मौका मिला मैं सातवीं कक्षा तक चंडीगढ़ में पढ़ा स्कूल में जाता था और आठवीं कक्षा के बाद फिर रोपड़ गया फिर स्कूल में जाता था सातवीं और आठवीं में मैं एक गुरु के घर में आता था एक ऐसे जगह पे आता था जहां मुझे सीखने का समझने का और आगे बढ़ने की प्रेरणा मिली एक नालायक बच्चा था मैं सातवीं तक मुझे इसे कहने में जरा भी ना शर्म है ना इस नालायक हो गया बहुत अच्छा लगता है आपको भी लगता है कि बहुत नौज है किसी को कुछ पता नहीं लग रहा लेकिन सातवीं में मैं जब अपना स्कूल बदला तो उसने मेरा जीवन बदला तो उस जीवन के बदलने के स्वरूप ही आज मैं आपके सामने एक कामयाब इंसान के रूप में खड़ा हूं कामयाबी की बहुत सारी चीजें हैं सक्सेस और तरक्की मिल जाती है वो तरक्की तरक्की, तरक्की नहीं है वो तो एक संयोग है जो आपको और भ्रमित कर देगा आपके जीवन के प्रति आपको समझ ही नहीं आएगा कि ये जो कामयाबी है मेरी है या किसी और की है और ऐसे आदमी का फिसलना और आगे जीवन में विफल होना निश्चित है दूसरी बात इस स्कूल के लिए जो भी मैं हमेशा सोचता हूं आ जाया हूं तो इस हॉल के लिए सर मैं चाहता हूं इस क्वार्टर की तरफ से एक दो लाख इक्यावन हजार रुपया आगे जो भी आप जो, जो बच्चे जिनको आप पुरस्कार दिया है इनके साथ मैं सर चाहता हूं कि जो आप कार्यक्रम बनाए बच्चों के लिए अगर लंच करना तो सौली में चंडीगढ़ में जहां की भी सुविधा है तो इन सबको लंच के लिए आमंत्रण है और अगर डेली और ये जो वेट लिफ्टिंग वाले दोनों बच्चियों को देखा तो इनकी स्पॉन्सरशिप Uh, जो भी है स्कूल का खर्चा जो भी है आई नो देयर पेरेंट्स मस्ट बी वेरी रिच वेल्दी एंड दे कैन अफोर्ड एनीथिंग एंड एवरीथिंग बट स्टिल मुझे बहुत खुशी हुई उन बच्चों का यहां पे uh, सब उस uh, प्रतियोगिता में उनको पार्ट में से प्रोग्राम करवाया गया आप क्या कहना चाहते ये प्रोग्राम आमतौर पर स्कूलों में एनुअल फंक्शन के टाइम होता है प्रॉब्लम ये है कि उस टाइम बच्चे कोई बाहर के देश में है कोई मेडिकल कॉलेज में है कोई इंजीनियरिंग कॉलेज में है बच्चे मिलते नहीं तो हमें यह था कि जो हमारे बच्चे खासकर प्लस टू वाले जो बाहर जा रहे हैं यहीं हमें अवेलेबल हैं हम जल्दी से जल्दी इन लोगों को अवार्ड्स दें वरना 50 परसेंट बच्चे हमें यहाँ नहीं मिलते यहाँ तक इस छोटे से फंक्शन की बात है माँ बाप के साथ उनके बच्चे होते हैं बड़े फंक्शन में कोई सुनता ही नहीं कि कौन क्या कह रहा है ये जो फंक्शन है इसमें तकरीबन 200 की ऑडियंस थी हमारा स्टाफ है बच्चे हैं जिनका अवार्ड्स है उनके माँ बाप हैं हर बच्चे ने हर बंदे ने हर एक की बात सुनी है तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा सेकेंडली जहाँ तक हमारे जो गेस्ट हैं दो हमारे दो बच्चे ये जो ये कपल है संजीव और वैशाली तो इनकी तो खैर बात ही क्या मेरे जब पढ़ाता तो ऐसे लगता है कि ये तो दो तीन साल की बात है इनका वही ढंग है मेरे साथ बोलने का और मेरा भी इनके साथ वही ढंग है आई बिलीव इन ओपन रिलेशनशिप कि टीचर जो है बच्चों के साथ खुलना चाहिए ताकि वो टीचर की पर्सनैलिटी को क्लोज क्वार्टर से देखें और बच्चा भी चाहे माँ बाप से शेयर करता है नहीं बच्चे से शेयर करें तो स्कूल जो है एक बहुत हैप्पी जगह होनी चाहिए बच्चा ये ना समझे कि ये सज़ा है कि अब स्कूल जाना ये बोझ है नहीं बच्चा खुशी होकर आए हम यही कोशिश कर रहे हैं टू मेक आई पी एस ए वेरी हैप्पी स्कूल कि स्टाफ भी खुश हो मैनेजमेंट भी खुश हैं बच्चे भी खुश हैं वरना अगर सज़ा है तो बात नहीं बनती ज़बरदस्ती से कोई काम नहीं होता पाँच लाख किया गया आप क्या काम वो इनसे बात की है हमने हमारा ये जो है ऑडिटोरियम आपने देखा है गर्मी बहुत है छत इसकी ठीक है तो इसको हमने यू नो बैठने के लायक पाँच छः सौ की कैपेसिटी का अभी तीन सौ की कैपेसिटी है इसी को हमने बड़ा कर देना है ठीक करके साउंड प्रूफिंग हो जाएगी आ, हो सका एयर कंडीशनिंग भी हम करा देंगे उसकी भी ज़रूरत है ज़रा फिर और एक और बात भी मैं आज प्रॉमिस करता हूँ कि अगर मेरी कम्यूनिटी को ਨਾਨ ਪੋਲੀਟিক্যাল ਨਾਨ ਰਿਲੀਜੀਅਸ ਕਿਸੇ ਸੰਸਥਾ ਕੋ ਇਸ ਦੀ ਜਰੂਰਤ ਹੈ ਤਾਂ ਬਿਨਾ ਪੈਸੇ دیے ਇਸ ਹਾਲ ਕੋ ਐਜ਼ ਅ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਹਾਲ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਤੇ ਸਭ ਕਿੰਨਾ ਕਮਾਨ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਪੜਾਏ ਹੋਏ ਬੱਚੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆਉਂਦੇ ਆ ਇੱਕ ਵੱਟੀਆਂ ਉਪਾਕੀਆਂ ਤੇ ਬੈਠਦੇ ਆ ਵੱਡੇ ਬਿਜ਼ਨਸਮੈਨ ਬਣਦੇ ਆ ਬਾਹਰ ਜਾਂਦੇ ਉੱਥੇ ਮਗਾ ਮਾਰਦੇ ਆ ਤੇ ਮੁੜ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆਉਂਦੇ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਇਹ ਜਿਹੇ ਫੰਕਸ਼ਨਾਂ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣਦੇ ਇਹ ਤਾਂ ہماری ਖੁਰਾਕ ਹੈ ਤभी ਤਾਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਿ 80 81 ਸਾਲ ਕੇ ਹੋ ਗਏ क्या बात है कि ठीक ठाक ही है मुझे ठीक ठाक रखने में इन लोगों का हाथ है ठीक है क्योंकि वो मेरे याद है कि ए उम्र इतनी सी खता कर ए उम्र इतनी सी खता कर बचपन तो छीन लिया ठीक है अब बचपन बचपना छीन के दिखा तो बचपना अभी बाकी है इनके साथ हमारा बचपना है बाकी है थैंक यू जिसे पढ़े हो उसी मेहमान वो किस तरह ਇਸ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਫੀਲਿੰਗ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਹੋ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਕਿ ਜਿਸ ਮਿੱਟੀ 'ਚ ਖੇੜਦੇ-ਖੇੜਦੇ ਬੜੇ ਹੁੰਦੇ ਹੋਏ ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ ਨਿਕਲੇ ਅੱਜ ਉੱਥੇ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਤਿਕਾਰ ਕਰਕੇ ਬੁਲਾਇਆ ਗਿਆ ਹੈ ਬਟ ਜਦੋਂ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੇ ਸਕੂਲ ਦੀ ਯਾਦ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਹਰ ਵੇਲੇ ਹੀ ਸਕੂਲ ਦਾ ਚੇਤਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਔਰ ਇਸ ਸਕੂਲ ਦਾ ਤੇ ਇਨ੍ਹਾਂ ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦਾ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਜੋ ਰੋਲ ਹੈ ਉਹ ਮੈਂ ਕਦੇ ਭੁੱਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਮੈਂ ਜਿਦਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਬੋਲਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਕੇਰਲੈਸ ਸਟੂਡੈਂਟ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੇਰਾ ਦਿਮਾਗ ਕਲਤਮਲਤ ਪਾਸੇ ਚਲਾ ਗਿਆ ਸੀ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਟੀਚਰਸ ਨੇ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਸਾਧਿਆ ਮੈਂ ਅਸ਼ੋਕ ਕੌਸ਼ਲ ਸਰਦਾਰ ਤੇ ਸੈਂਗਰ ਮੈਡਮ ਦਾ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਜਿਹੜੀਆਂ-ਜਿਹੜੀਆਂ ਗਲਤੀਆਂ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ ਸੁਧਾਰਿਆ ਉਰੇ ਆ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਓਪਰਚ्युनिटीਜ਼ ਮਿਲੀਆਂ ਕਦੇ ਸਿੰਗਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ক্রিকেট ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਉਦੋਂ ਜਦੋਂ ਹੈੱਡ ਬॉय ਹੈਡ ਗਰਲ ਦਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਉਦੋਂ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਰਟਿਸਿਪੇਟ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਹੈਡ ਬॉय ਇਲੈਕਟ ਹੋਇਆ ਇਹ ਸਕੂਲ ਨੇ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਕੁਆਲਟੀਜ਼ ਪੈਦਾ ਕੀਤੀਆਂ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਚੰਗਾ ਨਾਗਰਿਕ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਚੰਗਾ ਵਪਾਰੀ ਬਣਨ ਵਿੱਚ ਮਦਦ ਹੋਈ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਮੈਂ ਸਿੱਖਿਆ 8ਵੀਂ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਪੇਪਰ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਉਹ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਜਾ ਕੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਜਿਹਦਾ ਮਾਪੇ ਧਿਆਨ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਉਹਦਾਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖ ਕੇ ਸਾਡੇ ਟੀਚਰ ਸਾਨੂੰ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਸੀ ਫਿਰ ਪੇਪਰ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਰੋਕ ਕੇ ਕੁਝ ਰਿਫਰੈਸ਼ਮੈਂਟ ਕਰਾਣਾ ਹੋਰ ਕਰਨਾ ਤੇ ਅੱਜ ਮੈਂ ਜੇ ਫੈਕਟਰੀ ਚਲਾਉਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਆਈ ਆਲਵੇਸ ਰਿਮੈਂਬਰ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਵੱਡੇ ਹਾਂ ਤੇ ਸਭ ਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣ ਦਾ ਵੀ ਇੱਕ ਸਿੱਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਸਕੂਲ ਚੋਂ ਔਰ ਜੋ ਅੱppa ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਅਨੁਸ਼ਾਸਨ ਪੰਕਚੁਐਲਿਟੀ ਉਹ ਬਹੁਤ ਸਿੱਖਿਆ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੀ ਆ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਅਸੂਲ ਹੈ ਇੱਕ ਜਾਂ ਮੈਂ ਜਿਹਨੂੰ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਮੰਨਦਾ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਕੰਮ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਪੁਰਸਕਾਰ ਔਰ ਕੰਮ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕੰਮ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਅੱਗੇ ਵਧਾਉਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਹਰ ਵੇਲੇ ਕੰਮ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਕੰਮ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੈਰਤਮੰਦ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਕੰਮ ਨੂੰ ਇਗਨੋਰ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਕੰਮ ਹਮੇਸ਼ਾ ਵਾਸਤੇ ਇਗਨੋਰ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਆਪਾਂ ਕਰਦੇ ਆ ਉਹਦੇ ਚ ਆਪਾਂ ਬਹੁਤ ਅੱਗੇ ਵੱਧ ਸਕਦੇ ਆ ਔਰ ਉਹਦਾ ਤਰੀਕਾ ਮੈਨੂੰ ਕਈ ਵਾਰੀ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ ਲੋਕ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਿਦਾਂ ਕੀਤਾ ਇਹ ਕਿਦਾਂ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕੋ ਗੱਲ ਧਿਆਨ ਚ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਕੰਮ ਆਪੇ ਸਿਖਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਕਰਨਾ ਕਿੱਦਾਂ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਹੈ ਉਹ ਸਿਰਫ ਚੁਣਦਾ ਹੈ ਠੀਕ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਠੀਕ ਬੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕਿਸੋ ਵੀ ਸਿੱਖਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਉਹ ਕੰਮ ਆਪੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿਖਾ ਦੇਗਾ ਧੰਨਵਾਦ ਹਾਂ ਸਰ ਇੱਕ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਭਾਸ਼ਣ ਦਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਕੱਲ ਜਿਹੜੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਹੈ ਉਹ ਛੋਟੀ ਛੋਟੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਟੀਚਰ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਉੱਚ ਪੈਂਦੇ ਆ ਲੜਾਈ ਕਰਦੇ ਆ ਤੇ ਸੋ ਕੀ ਕਹੋਗੇ ਓਪੇਰੈਂਟਸ ਮੰਦ ਭਾਗੇ ਨੇ ਉਹ ਪੇਰੈਂਟਸ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਨੂੰ ਟੀਚਰ ਧਿਆਨ ਦੇਣ ਲਈ ਹੀ ਕੁਝ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ ਸਮਝਾਉਣ ਲਈ ਕੁਝ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਉਸ ਬੱਚੇ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕੋਈ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਹੈ ਜਾਂ ਬੁਰਾਈ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਛੋਟੇ ਉਮਰ ਚ ਜੇ ਸਾਧ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏਗਾ ਜਾਂ ਉਹਨੂੰ ਠੀਕ ਕਰਤਾ ਜਾਏਗਾ ਤਾਂ ਉਹੀ ਬੱਚਾ ਅੱਗੇ ਆ ਕੇ ਉੱਤਰ ਕੇ ਆਏਗਾ ਬਟ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਸਾਡਾ ਐ ਅਸੀਂ ਲਾੜ ਨਾਲ ਪਾਲੇ ਐ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਲਾੜ ਨਾਲ ਪਾਲਣ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਰਿਵਾਜ ਚੱਲ ਪਿਆ ਐ ਉਸੇ ਕਰਕੇ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਟੀਚਰਸ ਔਰ ਜਦਾਂ ਅੱਗੇ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਘਰੋਂ ਦੂਰ ਰਹਿ ਕੇ ਬੱਚੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਸੀ ਕਿ ਚਲੋ ਅੱਜ ਦੂਰ ਰਹਿ ਕੇ ਗੁਰੂਕੁਲ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਚਲੀ ਗਈ ਬਟ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਟੀਚਰਸ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਅਧਿਕਾਰਤਾ ਦਿਓ ਤਾਂ ਕਿ ਥੋੜਾ ਹੀ ਬੱਚਾ ਸਾਹਮਣੇ ਚੰਗਾ ਬਣ ਕੇ ਆਵੇ नहीं करना चाहता है तो किस किस क्लास के बच्चों को इनाम दिए गए आज स्कूल में अवार्ड गिविंग फंक्शन था टेंथ एंड ट्वेल्थ बोर्ड एग्जाम में जिन बच्चों ने टॉप किया उनके लिए हमने ये ऑनर करने के लिए अवार्ड गिविंग फंक्शन रखा आज मुख्य मेहमान के तौर पर आए थे हमारे स्पेशल गेस्ट थे संजीव अग्रवाल एंड मिसज वैशाली अग्रवाल दे आर फ्राम स्कॉट एडल फार्मेसिया कई खिलाड़ियों को भी उठा दिए गए हैं, वो खिलाड़ी कौन सी हमारे जो स्पोर्ट्स में अवार्ड दिए गए हैं वो वेट लिफ्टिंग में दिए गए हैं तीन बच्चे थे हमारे जो जिन्होंने पंजाब को रिप्रेजेंट किया एंड वन स्टूडेंट गॉट एंट्री इनटू द नेशनल कॉम्पिटिशन जो स्कोर का टोपल बच्चा उसने कितने स्कोर किए उसने 96.2 परसेंट मार्क्स स्कोर किए हैं जी कीर्ति बच्चा है हमारा ह्यूमैनिटी से उसने टॉप किया है जो प्लस टू में पास आउट हुए बच्चे उनको उनको क्या कहा गया क्या समझाया गया है फ्यूचर में लिए देखो हम तो हमेशा से यही कहते हैं कि बच्चे हार्डवर्क करें सक्सेस को अचीव करने के लिए उनको हार्डवर्क करना चाहिए डेडिकेशन से काम करना चाहिए और अपने टाइम का प्रॉपर यूज़ करना चाहिए लिए, क्या है के तो आ, मुझे स्कूल में आते हुए मेरे ख़्याल से 20 साल हो गए होंगे और क्योंकि मेरे हस्बैंड यहाँ से पढ़े हैं तो उस दौरान मैं भी साथ में आती हूँ जब भी कुछ एनअल फंक्शन होता है या कोई भी अवार्ड फंक्शन होता है सो हर बार आकर बच्चों को मिलकर यंग ब्लड से मिलकर बहुत ज़्यादा खुशी होती है उनको जिस हिसाब से वो काम कर रहे हैं और बच्चे आगे बढ़ रहे हैं स्कूल जैसे उनको आगे निखार कर आगे लेके जा रहा है उसमें बड़ी खुशी होती है बिकॉज़ मेरे पास तो जब मैं अपने हस्बैंड को देखती हूँ एज अ प्रोडक्ट ऑफ दिस स्कूल सो आई फील द सेम प्राइड सीन ऑल द अदर स्टूडेंट्स ऑफ द स्कूल आज जो एक बात मैं कहना चाहूँगी यहाँ पे जो हमारी सुबह बात हो रही थी इस बारे में कि बहुत बच्चे यहाँ से इंडिया से छोड़ के बाहर जा रहे हैं जिसको सुनकर बहुत दुख होता है आई फील वेरी डिसहाटनड बिकॉज अब इंडिया में बहुत कुछ है सब कुछ है आई वट से बहुत कुछ सब कुछ हमारे हिंदुस्तान में है और हम क्योंकि यहाँ की पैदाइश है, तो हमको यहीं पर रह कर इसी को आगे बढ़ाना चाहिए तो यही चीज़ मैं स्टूडेंट्स को भी बोलना चाहूँगी कि अपने इंडिया को निखारो और यहीं पर रहो बाहर जो अपॉर्चुनिटी है इंडिया में भी वही अपॉर्चुनिटी आपको उससे ज़्यादा मिलेगी मैंने आज भी देखने को मिला है कि हर तरफ जो लड़कियां हैं वो आगे निकल रही है स्पोर्ट्स की बात की जाए एजुकेशन की बात की जाए क्या कहेंगे है uh, जी मैं कहूंगी हाँ जी लड़कियां निकल रही हैं लड़के भी निकल रहे हैं तो हम कहेंगे कि हम बराबर बराबर निकल रहे हैं लड़कियां जो पहले इतनी ज्यादा उनको एक्सपोजर नहीं दिया जाता था आजकल सैल्यूट टू द पेरेंट्स कि वो अपनी बच्चियों को वो uh, सपोर्ट देते हैं उन्हें वो इनिशिएटिव लेने के लिए जो सपोर्ट पेरेंट्स से मिलना चाहिए वो उनको मिलता है तब वो बच्चियाँ जो कि बराबर हैं लड़कों के वो भी उतना ही अच्छा काम कर रही हैं जितना लड़के कर रहे हैं Thank you. Thank you.